हालांकि मैं ये कागजात साइन कर सकता हूँ, पर मैं ऐसा करूंगा नहीं। अब हम क्या करेंगे? सिर्फ 4 करोड़ चाहिए। तुम पहले हो जो हवाई जहाज के लिए कर्जा ले रहे हो। और आप 1000 रुपए में दिल्ली का टिकट बेचकर प्रॉफिट कमाएंगे। 1000 नहीं, 1 रुपए में। लगता है कौड़ियों के दाम बिक जाएगा। निकल जाओ यहाँ से। क्या आपकी जान की कीमत एक कटिंग चाय से भी कम है? एयरलाइंस के लिए ज्यादा पैसे लगेंगे। पैसों का इंतजाम हो जाएगा। How much? 24 बैंकों ने तेरा लोन रिजेक्ट कर दिया। पहले उस बारे में बात करें। दुनिया हम दोनों को सिरफिरा समझती है, क्यों ना हम शादी कर लें? हम अपनी फ्लाइट्स को लाइट रखेंगे।